कितना चलाऊं इसको? हैं? ये वाला कितने का करवा रहे थे? ये मैंने करवाया अभी 1500 पे। 2,500-3,000 का कराओ। 2,500 मान लो। खाली बीच में एक आगे ऐसे चेक करवा लेना रुक के कि है कि नहीं बस। ये तेल तो ये भी पूरा ही निकला है ना, जला तो नहीं। ये यामाहा का ओरिजिनल वाला तेल है। तेल जमी खा